ये है लाइवटेक डीन मल्टीमीडिया कीबोर्ड एंड ये मैंने परचेस किया है 399 रुपीज़ में। एंड ऐसी कुछ पैकेजिंग में आता है ये कीबोर्ड। तो ऐसी कुछ पैकेजिंग है एंड यहाँ पे कीबोर्ड के फीचर्स आप देख सकते हो। चॉकलेट इंस्पायर्ड फेड रेजिस्टेंट की कैप है एंड पीछे की तरफ आप और भी फीचर्स एंड डिटेल्स देख सकते हो कीबोर्ड की। तो अभी इसे अनबॉक्स करते हैं। बॉक्स में आपको ये सिर्फ कीबोर्ड ही मिलता है, मैनुअल वगैरह नहीं है। एंड कीबोर्ड में वारंटी की बात करें तो आपको 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है। तो फाइनली ये रहा कीबोर्ड, आप देख सकते हो टोटली ब्लैक कलर में है एंड टॉप सरफेस मैट फिनिश में है, आप क्लोजली देख सकते हो। एंड की का शेप आप देख सकते हो राउंड शेप में है, तो ये काफ़ी बढ़िया एंड यूनिक लगता है। एंड अंदर की तरफ ऐसा कर्व जैसा बना है, तो इसमें फिंगर काफ़ी अच्छे से रह जाती हैं, तो इसमें टाइपिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होने वाला है, आप देख सकते हो। कीबोर्ड का फ्रेम आप देख सकते हो पूरा बॉर्डरलेस डिज़ाइन या बेजललेस डिज़ाइन नहीं है, थोड़ा बहुत टॉप में है एंड साइड पे तो बहुत ही कम है एंड बॉटम में थोड़ा बहुत है, आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ऐसा स्लोप बना है अर्गोनॉमिक्स एंड कंफर्ट के लिए। आपको टाइपिंग करते वक्त इसमें ये काफ़ी कंफर्टेबल रहेगा, ऐसा शेप आप देख सकते हो स्लोप जैसा बना हुआ है। एंड यहाँ पे लाइवटेक की ब्रांडिंग की गई है। कीबोर्ड का शेप एंड डिज़ाइन आप देख सकते हो, मैं आपको 360 डिग्री घुमा के दिखा देता हूँ, आप क्लोजली देख सकते हो। इसकी थिकनेस भी बहुत कम है, ये लो प्रोफाइल कैटेगरी में आता है, लो प्रोफाइल चिकलेट कीबोर्ड। कीबोर्ड की बैक साइड में ऐसे एडजस्टेबल लेग्स दिए हैं जिससे आप ओपन क्लोज कर सकते हो जैसा आपको कंफर्टेबल लगे। एंड यहाँ पे ऐसा हनीकॉम्ब में डिज़ाइन दिया है, तो ये दिखने में काफ़ी बढ़िया लगता है, आप देख सकते हो। कीबोर्ड का साइज़ आप देख सकते हो, नॉर्मली फुल साइज़ में कीबोर्ड आता है उतनी ही साइज़ में है, फिर भी मैं आपको साइज़ डिटेल में बता देता हूँ। ये वाइड है 17 इंच एग्जैक्टली एंड वर्टिकली है 5 इंच से थोड़ा सा ज़्यादा है 5.1 इंच। एंड कीबोर्ड का वेट विदाउट वायर होता है 369 ग्राम, तो काफ़ी लाइट वेट है ये कीबोर्ड। यूएसबी एंड केबल की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हो। यूएसबी पे ऐसा प्लास्टिक कर बना है एंड केबल पे भी ऐसे ग्रूव्स बने हैं एंड ये पीवीसी मटेरियल में केबल है एंड केबल की लेंथ 1.3 मीटर है। कीबोर्ड को अभी पीसी के साथ कनेक्ट करते हैं एंड आप देख सकते हो ये कनेक्ट हो चुका है। इसमें एलईडी इंडिकेटर ब्लू कलर में दिया है, ये नम लॉक के लिए है एंड ये कैप्स लॉक के लिए है एंड ये स्क्रॉल लॉक के लिए है। तो आप देख सकते हो ये काफ़ी बढ़िया लगता है ब्लैक एंड ब्लू कलर के कॉम्बिनेशन में। एंड ये फुल साइज़ कीबोर्ड है, तो इसमें आपको नंबर देखने को मिल जाते हैं, आप स्क्रीन पे देख सकते हो 1 2 3 4 5 6 टाइप हो रहा है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारे शॉर्टकट की एंड मल्टीमीडिया की का भी सपोर्ट मिल जाता है जिससे आप फंक्शन की के साथ यूज़ कर पाओगे। ये होम मतलब कि क्रोम, ये ईमेल के लिए, ये सर्च के लिए। एंड यहाँ पे मल्टीमीडिया की का सपोर्ट है जिससे आप वॉल्यूम कंट्रोल कर पाओगे, आप स्क्रीन पे देख सकते हो वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन हो रहा है। एंड यहाँ पे ये फाइल एक्सप्लोरर का ऑप्शन है एंड यहाँ पे ये कैलकुलेटर का भी ऑप्शन है, तो ऑलमोस्ट आपको सारी की मिल जाती हैं, तो ये काफ़ी बढ़िया है। एंड कीबोर्ड में रुपी का सिंबल नहीं है, आप देख सकते हो, फिर भी ट्राई करके देखता हूँ कंट्रोल शिफ्ट की दबा के 4 दबा के, तो आप देख सकते हो इसमें रुपी का सिंबल भी है, यहाँ पे सिर्फ प्रिंट नहीं किया है, तो काफ़ी बढ़िया है। रुपी का सिंबल भी इसमें आपको मिल जाता है। एंड कीबोर्ड में एरो की का प्रिंट आप देख सकते हो, काफ़ी यूनिक जैसा ही है, गेमिंग वाला लुक देता है। एंड ये कीबोर्ड मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, तो मैं आपको की रिमूव करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो अंदर की तरफ वाइट मेम्ब्रेन यूज़ किया है एंड की के पीछे का शेप ऐसा कुछ है। एंड इसमें सारे की काफ़ी अच्छे से इंटेक्ट हैं, एक भी की हिलते नहीं हैं, आपको मैं भी इसे लगा के दिखा देता हूँ। तो आप सुन सकते हो इसमें एक भी की हिलती नहीं है, काफ़ी अच्छे से इंटेक्ट हैं, तो आपको टाइपिंग में कोई इरिटेशन वगैरह फील नहीं होगा। एंड इसमें की प्रेस की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हो। तो अभी मैं कीबोर्ड में आपको कुछ टाइप करके दिखाता हूँ एंड टाइप करते वक्त कैसी साउंड आती है वो भी आप साथ में सुन सकते हो। तो आप देख सकते हो इसमें टाइपिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है, इसमें टाइपिंग मुझे काफ़ी इंजॉयबल लगा, तो इसमें काफ़ी बढ़िया है। की प्रेस की क्वालिटी एंड टाइपिंग भी काफ़ी फास्ट होता है। राउंड की होने के बावजूद भी मुझे इसमें कुछ वियर्ड जैसा भी नहीं लगा, जैसे कि नॉर्मली स्क्वायर की आती हैं, आप देख सकते हो ऐसा कुछ नॉर्मली स्क्वायर की आती हैं एंड ये राउंड है, फिर भी मुझे इतना कुछ डिफरेंट नहीं लगा। तो फिर से मैं आपको की प्रेस की साउंड सुना देता हूँ।
एंड कीबोर्ड में एंटी घोस्टिंग सपोर्ट करता है या नहीं वो देख लेते हैं। दोनों शिफ्ट की दबा के मेरा नाम लिखता हूँ, अंकित पटेल। तो ये काफ़ी बढ़िया है, आप देख सकते हैं एंटी घोस्टिंग को भी सपोर्ट करता है, तो ये काफ़ी बढ़िया है। सिर्फ 399 रुपीज़ में ये आई थिंक गेमिंग के लिए ही ये है। आप देख सकते हैं एरो भी ऐसा बना हुआ है, लेकिन यहाँ पे कुछ बॉक्स पे लिखा नहीं है कि गेमिंग का ब्रांडिंग भी नहीं किया है। तो ये टोटली काफ़ी ऑसम कीबोर्ड है, मुझे तो ये काफ़ी बढ़िया लगा। फुल पैकेज कीबोर्ड है, इसमें एंटी घोस्टिंग भी सपोर्ट करता है। नॉर्मली 700-800 वाले कीबोर्ड में भी मैंने देखा है, जैसे कि ज़ेब्रोनिक्स के 4000M में भी एंटी घोस्टिंग सपोर्ट नहीं करता था, तो इसमें वो भी करता है। तो ये सिर्फ 399 रुपीज़ में मैंने परचेस किया था, तो इस प्राइस रेंज में फुल पैकेज है ये कीबोर्ड, काफ़ी बढ़िया है। एंड कीबोर्ड में मैक्सिमम आप एक साथ 4 की को ही प्रेस कर पाते हो, तो एंटी घोस्टिंग सपोर्ट करता है, फिर भी ये 5 की पता नहीं क्यों प्रेस नहीं हो रही है एक साथ। वैसे करना तो चाहिए, शिफ्ट की दबा के आप देख सकते हो ये सब प्रिंट हो रहा है। तो आई थिंक कुछ मिक्स जैसा ही होगा, कुछ कुछ की ही एंटी घोस्टिंग को सपोर्ट करती होगी, ऐसा कुछ सिस्टम होगा इसमें। गेमिंग टेस्ट। तो इस प्राइस रेंज में कीबोर्ड को मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ। कीबोर्ड के लुक्स काफ़ी बढ़िया हैं, राउंड की कैप है तो दिखने में यूनिक लगता है, एंड ऑलमोस्ट सारी की आपको देखने को मिल जाती है, शॉर्टकट की, मल्टीमीडिया की, एंड रूपी का सिंबल भी मिल जाता है। एंड केबल की लेंथ मुझे थोड़ी सी कम लगी, 1.3 मीटर, तो ये थोड़ी लंबी होनी चाहिए थी। एंड एरो की में भी गेमिंग वाली प्रिंट दी गई है, एंड ये थोड़ा बहुत एंटी घोस्टिंग को भी सपोर्ट कर लेता है, आपने वीडियो में देख लिया। तो कीबोर्ड की मैंने ऑलमोस्ट सारी डिटेल्स आपको वीडियो में बता दी है, कोई डिटेल मिस हो गई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।